سب سے پہلے سلمہ الملکر صاحبہ کے لیے استقبال ہے اسماعیل شیخ صاحب کی جانب سے. اسماعیل شیخ صاحب شال پیش کریں گے. میم آپ کو جی بہت شکریہ آپ کا. آئیے اسماعیل بھائی آپ شال لے آئیے. اسماعیل بھائی آئیے آئیے. میم پلیز سلمہ الملکر صاحبہ میونسپل کاؤنسلر ہیں یہاں اور ان کا استقبال کر رہے ہیں بھائی اسماعیل شیخ صاحب. اچھا ان کا استقبال ہو جاتا اگر یہ دو نمبر پر نہ ہوتے. آئیے بھائی دیکھیے ہم ایسے محبتیں بڑھاتے ہیں. وہ پہلا آئیں یہ دوسرے پر ہے. تھینک یو سو مچ. ہاں ہاں وہ تو دکھتا ہے. پہلے بار والی ایسی معاملہ نہیں ہوتا. ماشاءاللہ میری بہن ہے. تیسرے بار کی میں دعائیں دے رہا ہوں. دوستو ہم ڈاکٹرز کو بلوند شاستری جی سے میں گزارش کروں گا کہ ازراہ کرم بلوند صاحب آپ کو تھوڑی تکلیف ہوگی سر معاف کیجئے گا. آپ کے ہاتھوں استقبال ہونا ہے. ڈاکٹر پرناب کابرا جی نہیں آئے. اچھا ڈاکٹر خالد صاحب یہ بھی مالیگاؤں کے ہیں. خالد صاحب ڈاکٹر ایم کے انصاری صاحب آئے. انصاری صاحب آئے. بلون صاحب آپ ان کا استقبال کریں گے. دس روپے کا دوا خانہ چلانے والے یہی ہے جو چلا رہی یہ ڈاکٹر صاحب کے لیے تالیاں بجا دیجئے. دو دوستو دس روپے میں دوا دے کر یہ لوگوں کو اللہ کے نام پر شفا بانٹتے ہیں. ہاں جو لوگ غیر حاضر ہیں نہیں آ پائے ہیں کسی وجہ سے. اچھا کیسے آئے گا کوئی. وہ ایک شعر ہے ایک آگ کا دریا ہے اور ڈوب کے جانا ہے نا. ہاں یہ مالونی نہیں آسان اتنا ہی سمجھ لیجئے. ایک آگ کا دریا ہے اور ڈوب کے آنا ہے. جو آئے گا وہ ڈوب کے ہی آئے گا. کیا بات ہے. اچھا یہ سر بلون صاحب تھینک یو سو مچ سر. میں نے آپ کو کشٹ دیا کھما کیجئے گا کیونکہ ہم اردو میں ہندی بھی شدھ بولتے ہیں اور پرتھم شرینی میں اتیرن ہونے کے اپلکش میں پرمان پتر رکھتے ہیں. ہاں سوشل ورکر ہیں سید انور حسین صاحب. آئیے بھائی انور بھائی آپ سمپت صاحب آپ کا استقبال کریں گے. انور بھائی آئیے پلیز. آئیے سمپت صاحب آپ پہلے آ جائیے. کہاں گئے انور بھائی. آئیے یار آپ کی شال میں لے لوں. آئیے میں چھوٹی موٹی شال لے کے کیا کروں گا یار. آپ ہی چلے چلیے میرے ساتھ ہے نا. یہ آگے نا انور بھائی. بھائی انور صاحب کو آپ جانتے ہیں. میں یہ کہتا چلوں شکریہ کے ساتھ کہ یہ مشاعرہ آج جس گراؤنڈ میں ہو رہا ہے یہ گراؤنڈ بھی انور بھائی کا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں اور ایسے کئی گراؤنڈ عطا کر دے ہمارے لیے خوشی کی بات ہوگی. کیا بات ہے سبحان اللہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ انور بھائی تھینک یو سو مچ. ارشاد بھائی آئے اب. ہاں جی تھینک یو سر. ارشاد بھائی استقبال کریں گے. میں استقبال کرنے والے کو پہلے بلا لیتا ہوں کیونکہ استقبال کرنے والے بہت دور دور بیٹھے ہیں. جلدی جلدی آئیے بھائی. ارشاد بھائی استقبال کریں گے سلام پٹیل صاحب کا. آئیے ارشاد بھائی. آئیے سلام پٹیل صاحب اپنے نام کی یہ سراپا تفسیر ہیں. صرف نام ہی سلام نہیں ان کا کام بھی سلامتی کا ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ مالونی کے لوگ سلام بھائی مجھ سے کہتے ہیں کہ اگر آپ الیکشن لڑیں گے تو لوگوں کی ضمانتیں ضبط ہو جائیں گی. میں یاسین بھائی سے کہوں گا. یاسین بھائی آ جائیں آپ کو استقبال کرنا ہے. یاسین صاحب کو استقبال کرنا ہے بھائی. یاسین صاحب استقبال کریں گے مرتضیٰ شیخ صاحب کا.
मुर्तुजा शेख साहब। आइए मुर्तुजा भाई, कहाँ है मुर्तुजा भाई को बुला लीजिए। हैं मुर्तुजा भाई हैं यहाँ? अच्छा मुर्तुजा भाई के भाई या आए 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 भाई आ जाए। मैं मोहन भाई से गुजारिश करूंगा कि आ जाए प्लीज, मोहन भाई को इस्तकबाल करना है। मोहन भाई, मोहन भाई आप यहाँ आइए ना मेरे साथ। ये तो मुर्तुजा भाई का मतलब ये मेमेंटो है। जी जी भाई बहुत शुक्रिया आपका, वाह वाह वाह, थैंक यू सो मच। आइए मोहन भाई, मोहन भाई इस्तकबाल करेंगे उस्मान शेख साहब का, उस्मान शेख साहब का इस्तकबाल करेंगे। आइए भाई, मोहन भाई यहाँ जाइए। उस्मान शेख साहब के कोई, अगर उस्मान शेख साहब नहीं है तो उनके साथी आ जाएं। जमील भाई इस्तकबाल करेंगे, जमील भाई, जमील भाई कहाँ आए, आप थोड़ी देर रुक जाइए, मोहन भाई उनको आ जाने दीजिए। जमील भाई इस्तकबाल करेंगे जनाब सोहेल रिजवी साहब का, सोहेल रिजवी साहब, सोहेल रिजवी साहब के भाई यहाँ आए हुए हैं, वो आ जाएं प्लीज। हाँ बस्सू भाई कहाँ है, आ जाएं बस्सू भाई, आइए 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 आइए। अब भाई हमारे कन्वेनर हैं तस्लीम शेख साहब, संपत झा जी को पगड़ी पहनाएंगे, बलवंत शास्त्री जी को। आइए बलवंत भाई, बलवंत जी आइए। अबे वही वहां, अच्छा आज यहाँ ले तो आप तो बंद जाइए। तस्लीम शेख साहब किनका, जी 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 जी, वाह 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 वाह। संपत साहब का इंजीनियर राशिद, संपत साहब का इंजीनियर राशिद जमाल साहब इस्तकबाल करेंगे शॉल से। इंजीनियर साहब क्या बात है भाई, तालियां बजा दीजिए साहब, अल्लाह रब्बुल आलमीन इनकी कोशिशों को कबूल कर ले। हाँ आइए आइए, बोलिए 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 सर। मेरे दोस्तों, न तो हम कामये राज्यम न सुखम न पराभवम, कामये दुख तप्ता नाम प्राणी नामार्थी नाशनम। हम लोग बिहार के रहने वाले कर रहे हैं, वाह वाह वाह। और ये बिहारी एकता मंच का कार्यक्रम हो रहा है और इस कार्यक्रम का संयोजक हमारे तस्लीम भाई है। क्या बात, और इनके सहयोगी लोग बहुत सारे लोग हैं। मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहता हूं आप लोगों से, हमारे आने से पहले हमारे भाई ने कहा कि बिहार, बिहार के लोगों का एकता मुंबई में हो रहा है। भाई जहां भी बिहारी रहेगा वो अपना तो गुण धर्म तो दिखाएगा ही। क्या बात है, बिहार आपको पता नहीं है, हमने एक फिल्म बनाया था, एक बिहारी सौ पर भारी नहीं सब पर भारी। हमारा और हम लोग जहां भी रहते हैं वहां उस धरती को नमन करके, वहां के प्रत्येक व्यक्ति को अपना भाई बंधु बना करके और अपने श्रम शक्ति से वहां के प्रगति में सहयोग करते हैं। क्या बात है, क्या बात है भाई, वाह। जिस तरीका से यहाँ के महाराष्ट्र के संपन्न बनाने में हो सकता है किसी का प्लान काम किया होगा, किसी का आइडिया काम किया होगा, किसी का दौलत लगा होगा, लेकिन हम बिहारियों का सस्ता खून पसीना और श्रमदान लगा हुआ है। क्या बात, आज जो भी कुछ हो रहा है यहाँ भी महाराष्ट्र के अंदर में, उस सारे प्रगति में हमारे बिहारियों का खून और पसीना लगा हुआ है। और हम ऐसे प्राणी हैं
हम लोग ऐसे हैं कि जहां भी जाते हैं वो सब को अपना बना लेते हैं और अपनी मेहनत से और अपने परिश्रम से उस जगह को सूखे को भी हम लोग हरे भरे कर देते हैं। हमारे तस्लीम भाई आज से नहीं बहुत दिनों से हमारे पास आ रहे हैं, कई बार इन्होंने कहा कि शास्त्री जी आइए, मैं कहा कि भाई जरूर आऊंगा, मैं भारत सरकार में पूर्वोत्तर क्षेत्र विकास मंत्रालय में मैं बोर्ड के चेयरमैन हूं और हिंदी राजभाषा समिति का सदस्य हूं, तो मुझे पूरे हिंदुस्तान में घूमना पड़ता है, जाना पड़ता है, समय का अभाव रहता है, फिर भी तस्लीम भाई बहुत इनकी मेहनत और इनकी यहाँ का जनता में जो सेवा भाव है, आप कहते हैं 10 रुपया में इलाज होता है, अब बताइए एक बिहारी न कर सकता है ऐसा काम, कोई दूसरा कर सकता है क्या? आज डॉक्टर और आपका हॉस्पिटल ये लूटने का एक घर बना हुआ है और उस जगह पर सिर्फ 10 रुपया में एक गरीब को इलाज मुफ्त में मिल रहा है, 10 रुपया में मिल रहा है, तो इससे बड़ा सेवा और क्या हो सकता है। मेरे भाइयों, दो शब्द और बोल करके मैं आपका आनंद में खलल नहीं डालना चाहता हूं। मैं स्वर्गीय प्रमोद महाजन जी के सुपुत्री पूनम महाजन, जो भारतीय जनता पार्टी के युवा मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष है, उन्होंने कुछ दिन पहले बंबई में उत्तर भारतीय हिंदी भाषी और खास करके बिहारियों को बहुत प्रशंसा की है, इसलिए मैं उनको धन्यवाद देता हूं। दूसरी स्थिति, हमारे यहां कुछ ऐसे पार्टी के लोग भी हैं जो बिहारियों को सम्मान करता है, हम भी उनको सम्मान करते हैं। तीसरी स्थिति यह है कि हमारे महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री फडणवीस साहब ने बिहारी और खास करके हिंदी भाषी उत्तर भारतीयों को योगदान को उन्होंने सराहा और कहा कि उत्तर भारतीय किसी के मोहताज नहीं है, वो बल्कि उन्हें अपनी अपनी परिश्रम और अपनी ज्ञान और बुद्धि और योग्यता से मान और सम्मान प्राप्त करते हैं। इन्होंने हमारे मुख्यमंत्री जी ने उद्गार प्रकट किया है। आज से पहले शिवसेना भी समय समय पर इस तरीके के उद्गार प्रकट करता है, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कि उत्तर भारतीयों हिंदी भाषी या खास करके बिहारियों के परिश्रम शक्ति और उनकी प्रगति को देख करके वो बर्दाश्त नहीं करते और वो जलते रहते हैं। ऐसे जलुआ प्रकृति के जो लोग हैं वो जलते रहेंगे और बिहारी आगे बढ़ता रहेगा। मुझे एक भी बिहारी ऐसा है जो लाख दो लाख रुपया घर से लेकर के आया होगा? नहीं, हम यहाँ खून और पसीना दे करके परिश्रम करके लाखों के नहीं करोड़ों के दौलत कमाए हैं और प्रतिष्ठा के साथ में कमाए हैं और प्रतिष्ठा भी कमाए हैं। ये हमारे बिहारियों का खास विशेषता है। एक कवि सम्मेलन हो रहा है, कवि का मतलब होता है ज्ञानी, ज्ञानियों के सामने में ज्यादा बातें करना कोई खास बात नहीं है, कोई खास बात नहीं है, इसलिए मैं आप लोगों का ज्यादा समय नहीं लूंगा और इतना ही कहता हूं कि हम लोग जिस एकता की बात करते हैं वो हमारे एकता तो खून में है और हम एक हैं और एक रहेंगे। आप हमारे साथ में एक आवाज दीजिएगा, जय हिंद। आवाज नहीं आया भैया, आपका कॉलोनी जो है इसके बगल वाले को भी नहीं मालूम पड़ा होगा। जय हिंद, जय हिंद, जय बिहार, जय। कहाँ आवाज होता है यार, बिहार बिहार करते हो मालूम पड़ता है, खाना वाना खा के नहीं आए आप लोग। जय बिहार, जय बिहार, जय महाराष्ट्र, जय महाराष्ट्र। बिहारी एकता मंच की जिंदाबाद, जिंदाबाद, धन्यवाद। अब मैं जो नाम ले रहा हूँ वो जरा मंच पर आ जाए जल्दी जल्दी, रहमत खान साहब, जमील भाई, यासीन भाई, इरशाद भाई, दिलशाद हाशमी,
एक बात है, हमारे ये संपत्ति जा है भारतीय जनता पार्टी के बहुत कर्मठ और सुयोग्य कार्यकर्ता है, और आप लोग जब भी कोई कार्यक्रम करें तो इनको जरूर याद कीजिए, इनका सहयोग आप लीजिए और आप इनको सहयोग दीजिए। रहमत खान साहब, जमील भाई उधर से आइए, उस तरफ से आइए, ये नहीं नहीं शास्त्री जी पहना देंगे, इनको पहना दीजिए, रहमत खान साहब को हाँ पहना दीजिए, जमील भाई दे दीजिए, इनको दीजिए ना, इधर इनको दीजिए, आप लोग अपना अपना लेके आ गए, इनको दीजिए, हाँ जिनका जिनका नाम लिया सब, इरशाद भाई, दिलशाद हाशमी साहब, शाकिर भाई, इरफान भाई, जसीम भाई, हो गया आपको, ये लीजिए इनको सब पहना दीजिए, काम करते रहिए, और जावेद भाई, जावेद फटाफट जल्दी ये सुहाना गजल पढ़ेंगी, दिलशाद हाशमी, दिलशाद हाशमी हो गया ना, बोल दिया ना, अब राशिद जमाल का नाम, ये दिलशाद हाशमी कहाँ बोले, बोल दिया ना दिलशाद ऊपर ही, नहीं नहीं दिलशाद हाशमी बोले ना, कहाँ हुआ है ही नहीं, बोला ना दिलशाद हाशमी साहब, जल्दी जल्दी, और इरशाद भाई का स्वागत जमील भाई करेगा, बस सब हो गया, हो गया, नहीं नहीं इरशाद भाई का जमील, राशिद जमाल मेरा नाम, मुजस्सम का माना अगर ये समझते हो, राशिद जमाल का स्वागत शास्त्री जी करेंगे, नहीं नहीं मैं बोलूंगा मुजस्सम समझते हैं शास्त्री जी, अरे क्या बात है, नहीं समझाएंगे, इरशाद भाई का स्वागत जमील भाई करेंगे, इरशाद भाई का स्वागत जमील भाई करेंगे, मोहन भाई का स्वागत यासीन भाई करेंगे, कर लीजिए आप टीचर वाला कीजिए ना भाई, चलिए फटाफट, हाँ वो भी कर लीजिए, अच्छा है ना, हो जाए हो जाए, स्वागत करता हूँ, मैंने आपसे कहा था सागर भाई रास्ते में हैं। अब बिहार एकता मंच साहब के कन्वेनर तस्लीमुद्दीन साहब बेस्ट टीचर अवार्ड पर ओके दे दीजिए, जो आज सदारत कर रही हैं समरीन साहिबा, सुधाकर पॉल, संजीव मिश्रा साहब, उसके बाद मिलन दवागे, आइए आइए मिश्रा जी, आइए आइए मिश्रा जी, आइए मिश्रा जी आ जाइए, अगर आप तशरीफ रखते हो आइए, प्रिंसिपल साहब आपका इस्तकबाल करेंगे, ये हमारे भाई हैं, अच्छा अरे वाह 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 वाह, हाँ ये मैडम देंगी ना, मैडम देंगी, सागर सागर त्रिपाठी जी मतलब ये हमारे शास्त्री जी को देखिए, देखा देखा जनाब शास्त्री जी, ये देखिए पूरा सागर ही चला आया आपके चरणों में, मिलन हाँ मिलन साहब आइए, सागर भाई आपके आने से पहले चार पांच बार मैंने आपका नाम लिया, आइए सुधाकर पॉल साहब कहां तशरीफ रखते हैं, आइए बिशप पॉल, यू आर कॉल्ड ऑन द स्टेज जेंटलमैन For being a best teacher. चलिए आप प्रोग्राम चालू कीजिए. ओके.